हेलो दोस्तों, वेटेक चैनल में आपका स्वागत है। और आज हम बात करने वाले हैं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स के बारे में। तो आज का जो पहला फैक्ट आता है वो अलार्म क्लॉक से रिलेटेड है। जो दुनिया का सबसे पहला अलार्म क्लॉक बनाया था वो बनाया था डेविड हुडसन ने, जो कि यूएसए में रहते थे। और उन्होंने अलार्म क्लॉक बनाया था 1787 में। और ये अलार्म क्लॉक सिर्फ 4 बजे ही बजता था, क्योंकि उन्हें सुबह के 4 बजे काम पे जाना पड़ता था। तो अब बात करते हैं दूसरे फैक्ट के बारे में। तो दूसरा फैक्ट आता है ईमेल से रिलेटेड। जो दुनिया का सबसे पहला ईमेल भेजा था वो भेजा था कंप्यूटर इंजीनियर ने, जिनका कि नाम था रे टॉमलिसन, जो कि उन्होंने भेजा था 1971 में। और उस ईमेल में उन्होंने इतना कुछ खास लिखा नहीं था। और ये ईमेल उन्होंने अपने एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में भेजा था, जो कि उनके एकदम बगल में ही रखा हुआ था। और अब बात करते हैं तीसरे फैक्ट के बारे में। तो तीसरा फैक्ट आता है आतारी ब्रेकआउट से रिलेटेड। अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे आतारी ब्रेकआउट करके, और अगर उसके इमेज सेक्शन में जाएंगे तो वहाँ पे आप गेम खेल सकते हैं। और ये सिर्फ डेस्कटॉप में आप ट्राई कर सकते हैं। और अगर आप इसे मोबाइल में ट्राई करना चाहते हैं तो आपको रिक्वेस्ट डेस्कटॉप साइट पर क्लिक करना होगा, तभी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और बात करते हैं चौथे फैक्ट के बारे में। तो चौथा फैक्ट आता है अमेजोन कंपनी से रिलेटेड। जब ये अमेजोन कंपनी स्टार्ट हुई थी जुलाई 5 1994 में, तो जो उसका इनिशियली नाम था वो था कैडबरा INC.in। लेकिन कुछ महीनों एक लॉयर ने इस कंपनी के नाम को मिसअड किया और उन्हें इस कंपनी का नाम लगा कैडवेयर, जिसका कि मतलब है एक डेड बॉडी। इसलिए इस कंपनी के नाम को चेंज करना पड़ा और उन्होंने इस कंपनी का नाम रख दिया Amazon.com, जो कि हुआ था 1995 में। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये हमारा टेक्नोलॉजी का फैक्ट का सेगमेंट अच्छा लगा हो, तो इसे लाइक करिए और इसे टेक्नोलॉजी के फैक्ट देखने के लिए वेटेक चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।